अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बहरिया एजुकेशन सिटी सुव्यासल रोड पे आया हुआ हूँ और ये मेरे साथ जाहिद महमूद भाई हैं। और ये बैक साइड पे आप देख रहे हैं कि ये बहरिया एजुकेशन सिटी है। ठीक है, अभी ये स्कीम डेवलप हो रही है और इसके बैक साइड पे ये मैं आपको दिखाऊंगा कि ये बेसिकली एक डेयरी फार्म है। और इस डेयरी फार्म के साथ ये जाहिद भाई के फ्रेंड्स यहाँ पे हैं जिनका इनके साथ यहाँ पे उठना बैठना है। और इस डेयरी फार्म की ख़ास बात क्या है ये मैं आपको इस वीडियो के साथ साथ बताऊंगा, मेरे साथ रहिए। ये फ्रेंड्स इसका एरियल व्यू है और ये मैं असल में ये भाई का जो डेयरी फार्म है उसकी छत के ऊपर से खड़ा होके ये अपोजिट साइड पे आपको एरियल व्यू दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ये सारे मवेशी हैं और इसके बैक साइड पे आप बहरिया एजुकेशन सिटी देख रहे हैं। ये हाउसिंग स्कीम अभी ये अंडर प्रोग्रेस है, अभी ये डेवलपिंग फेज़ में है। तो ये मेरा ख्याल है कि इसको 10 साल कम से कम लग जाएंगे, 5 से 10 साल। तो ये काफ़ी तेज़ी से ये स्कीम डेवलप हो जाएगी। अब हम नीचे जा रहे हैं। ये जाहिद महमूद भाई हैं जो ऑनर है इस फार्म के, ये इसको चला रहे हैं। और पीछे ये आपके मुलाजिम है ना जो आपके साथ ये कर रहे हैं। ये कितने अरसे से आप ये डेयरी फार्म का काम कर रहे हैं? 10 साल से। और इसी जगह पे कर रहे हैं? माशाल्लाह। ये इस वक्त मवेशियों को पानी पिलाने का वक्त हो गया है। डेयरी आई टीवी पे चढ़ाई थी, लोग सारी दुनिया चेक करे। शाम ढलने में थोड़ा सा वक्त रह गया है और ये इस फॉर्म के मुलाजिम है जो जाहिद भाई ने रखे हैं, ये इन मवेशियों की लुक आफ्टर करते हैं, इनका दूध वगैरह इनका धोते हैं। ये अभी थोड़ी देर तक भैंसों का जो दूध है उसको धोया जाएगा। तो ये जाहिद भाई हैं, अभी इस टाइम मवेशी जानवरों को पानी पिलाया जा रहा है, चारा दिया है। हाँ जी, ये भैंसों के बच्चों को छोड़ा गया इस खुरली में, अब वो चारा डालेंगे, अब वो इसे खाएंगे। ये एक छोटी सी उन्होंने खुरली बनाई है। होते हैं, वॉक करते हैं, बिल्कुल सही। फ्रेंड्स, ये एक छोटी सी वीडियो थी, तकरीबन ये 6 से 7 के नाल जगह है जहाँ पे ये जो है डेयरी फार्म बनाया गया है। और स्पेशल थैंक्स टू जाहिद महमूद भाई जिन्होंने मेरे साथ कोऑपरेट किया और ये एक छोटी सी उन्होंने एक सैर करवाई है, मुझे उन्होंने अपने एरिया के बारे में बताया। अभी तो बस एक मुख्तसर मुलाकात थी जिसके लिए मैं इनके पास आया था। नेक्स्ट टाइम एक अच्छा गेट टुगेदर इनके साथ होगा तो वो भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊँगा। आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। और जो नए लोग आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि रीसेंट अपडेट्स, रीसेंट वीडियोस आपको मेरी मिलती रहे। शहबाज इकबाल को इजाज़त दें, फिर इंशाल्लाह अगले व्लॉग में, अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जी।